डार्क फिक्स टेम्पर्ड ग्लास गार्ड के साथ एक बहुत अच्छा आपको इसमें जो मिलने वाला स्मार्ट वॉच जो कि बहुत ही सस्ता है, जो कि आपको ऐसे देखा है तो 1200 का पड़ सकता है, मतलब 1000 रुपये का पड़ सकता है, बट आपको ये सिर्फ 158 का मिलने वाला है। वॉच मिलने वाला है जो कि आपको एयर बबल प्रूफ मिलने वाला है, एंटी सिक्योर के साथ मिलने वाला है, एंटी फिंगरप्रिंट मिलने वाला है। बाद आपकी बात करें इसके और फीचर्स की, यूवी प्रोटेक्शन देखने को मिलने वाला है इस स्मार्ट वॉच की। बात करें तो कलर आपको ट्रांसपेरेंट हो सकता है। अदरवाइज इसके जो फीचर्स बहुत ही शानदार है, मतलब बहुत ही सस्ता आपको ये स्मार्ट वॉच मिल रहा है। आप किसी को गिफ्ट कर सकते हो, जैसे आपको दिख रहा हो कि मैंने भी इसको ऑर्डर कर दिया है जो कि 1100 का करीब है, बट आपको ये सिर्फ 158 का मिलने वाला है। फटाफट से जाओ फ्लिपकार्ट पे और इसको ऑर्डर कर दो। तो वीडियो को कैसे लगी फटाफट से कमेंट करके और सब्सक्राइब कर ले।